यहाँ पे लिया है मैंने सेजवान सॉस, यहाँ पे लिया है मैंने सोया सॉस, और यहाँ पे लिया है फूड कलर, और यहाँ पे हरी मिर्च जो मैंने बारीक काट के रखी है, यहाँ पे स्वाद अनुसार नमक, यहाँ पे लिया है 1.5 चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट, यहाँ पे लिया है मैंने हाफ कप गाजर, यहाँ पे लिया है 1 बड़े प्याज जो बारीक काट के रखी हूँ, यहाँ पे लिया है हाफ कप शिमला मिर्च, यहाँ पे लिया है हाफ कप पत्ता गोभी, और यहाँ पे लिया है मैंने 1 अंडा, और यहाँ पे लिया है पानी। चिकन सूप बनाने के पहले मैं सबसे पहले इसमें तेल डाल देती हूँ। तेल मैंने 3 चम्मच डाली हूँ। तेल मेरा गरम हो चुका है। सबसे पहले मैं तेल में जो हरी मिर्च रखी हूँ उसको मैं डाल देती हूँ। अदरक लहसुन का पेस्ट वो भी इसमें डाल देती हूँ। अब वो चिकन जो है वो भी इसमें डाल देना है। चिकन को मैं थोड़ा फ्राई कर लेती हूँ। मैं जो चिकन सूप बना रही हूँ ये शरीर के लिए हेल्दी होती है, क्योंकि इसमें वेजिटेबल भी पड़ता है, चिकन भी पड़ता है, अदरक लहसुन का पेस्ट, जो सर्दी खांसी के लिए आराम मिलता है और शरीर को भी मजबूती होता है। अब मैं एक एक करके वेजिटेबल डाल देती हूँ। सबसे पहले मैं गाजर रखी हूँ वो भी इसमें डाल देती हूँ, और प्याज, शिमला मिर्च, और पत्ता गोभी। अब इसको अच्छे से मिला लेना है। अब इसमें स्वाद अनुसार नमक डाल देना है। अब मैं एक एक करके सब सॉस इसमें डाल देती हूँ। मैं इसमें 1 चम्मच टोमेटो सॉस डाल रही हूँ, और 2 चम्मच सोया सॉस, अब सेजवान सॉस मैं इसमें 3 चम्मच डाल देती हूँ।
बेकिंग पाउडर रखी हूँ उसको भी अच्छे से फेंट लेती हूँ। अब मैं ये फूड कलर भी इसमें डाल देती हूँ। जो अंडा मैंने फेंट के रखी हूँ वो भी इसमें डाल देती हूँ। अब मैं थोड़ा सा हिला देती हूँ इसको। अंडे को थोड़ा सा छोटा छोटा कर लेना है। अब मैं जो बेकिंग पाउडर रखी हूँ वो भी इसमें डाल देती हूँ। आप भी घर में ट्राई करके देखना चिकन सूप, आपको भी अच्छा लगेगा। सर्दी खांसी होगा तो गर्मा गर्म घर पे बना के पीना। मैंने जो बारीक काट के रखी हूँ अदरक वो भी इसमें ऊपर से डाल देती हूँ। ये मैंने एक्स्ट्रा डाला क्योंकि सर्दी खांसी के लिए ये अदरक बहुत ज़रूरत होता है। मेरा चिकन सूप बन चुका है। मेरा चिकन सूप रेडी है। मैंने जो चिकन सूप बनाई हूँ वो 6 पर्सन खा सकते हैं आराम से। चिकन सूप आपको पसंद आए तो लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना प्लीज़ फ्रेंड।